वरिष्ठ कोषाधिकारी आनंद दुबे के लखनऊ मुख्यालय स्थानांतरण को लेकर पेंशनर्स एसोसिएशन ने विरोध जताया है। संगठन के सदस्यों ने परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह से मुलाकात कर स्थानांतरण निरस्त कर बलिया में कार्यकाल बढ़ाने की मांग की। मंत्री ने स्थानांतरण स्थगित करने का आश्वासन दिया। पेंशनर्स एसोसिएशन के अनुसार आनंद दुबे ने अपने कार्यकाल में पेंशनर भवन, पेंशनर आनंद उपवन, क्रांति ग्रुप के जीर्णोद्धार, स्वतंत्रता सेनानियों के नाम अंकित कराने और जन संरक्षण जैसी कई पहल की है। कोषागार परिसर स्थित न्यायेश्वर महादेव मंदिर के जीर्णोद्धार समेत विश्वविद्यालय और सुरहताल के विकास को लेकर भी उन्होंने पहल की है। संगठन ने कहा कि ऐसे रचनात्मक और विकासपरक अधिकारी का बलिया में रहना जनपद के हित में है। सदस्यों ने उम्मीद जताया है कि शासन उनकी मांग पर सकारात्मक निर्णय लेते हुए स्थानांतरण पर रोक लगाएंगे। मैं जनपद अध्यक्ष सेवानिवृत्त कर्मचारी एवं पेंशन एसोसिएशन उत्तर प्रदेश जनपद शाखा बलिया। आज का किस तरह का प्रेस वार्ता रखा गया है सर, क्या कुछ है आज? विशेष रूप से आज बलिदान दिवस पर मैं जितने बलिदानी है सबको मैं नमन करता हूँ। और प्रेस वार्ता का मुख्य उद्देश्य ये है कि यहाँ हम लोगों के लोकप्रिय जनप्रिय हम सभी के दिलों में राज करने वाले श्री आनंद दुबे जी का यहाँ से संबद्धीकरण हो गया है, जिसके लिए हम लोग सभी लोग बहुत मर्माहत हैं और कहीं न कहीं से मिसकम्युनिकेशन हुआ है, जिसकी वजह से हुआ है। तो मैं उनके विषय में कुछ बताने के बाद मंत्री जी के बारे में कुछ कहूँगा। तो आनंद दुबे जी इतने अच्छे हैं कि उनके चले जाने से सभी लोग इतने दुखित हैं कि सारा विकास कार्य यूनिवर्सिटी से लेकर यहाँ तक रुक जाएगा। मैं जहाँ तक जानता हूँ दिन रात छुट्टी हो, गर्मी हो, धूप हो, उन्होंने अथक प्रयास करके और इन्होंने विकास कराया। आज उन्हीं की देन है कि हमारे बुजुर्ग पेंशनर हम एसी में यहाँ बैठे हुए, एसी कमरे में बैठे हुए हैं, इस तरह की व्यवस्था हुई है। ये पेंशन उपवन बना हुआ है, कहीं उत्तर प्रदेश में या कहीं भारतवर्ष में ऐसा पेंशनर पार्क नहीं मिलेगा। और यूनिवर्सिटी का भी जो उन्होंने विकास कराया है। छोटी सी एक गलती हुई, 20 जून को यहाँ एक बैठक था पेंशनरों का, जिसकी वजह से उनका जन्मदिन था श्री आनंद दुबे जी का, और हम लोग भावावेश में पुत्रवत प्रेम के नाते हम लोग जा कर के और उनका जन्मदिन न चाहते हुए उनके कार्यालय में हम लोग मनाए, केक काटे, जो कि नहीं होना चाहिए था। ये हम लोगों से गलती हुई है, इसके लिए हम लोग शासन से क्षमा मांगते हैं। दूसरी बात यह है कि उनकी पत्नी यहाँ पूजा करने आई थी और प्रेम बस हम लोगों ने उनको बुला दिया कि आपके पति का जन्मदिन है, आप भी चलिए। उनको हम लोग भी यहाँ बुला दिए। और जहाँ तक मंत्री जी की बात है, मंत्री जी ने जो विकास की गंगा बहाई है उसका कहीं कोई जवाब नहीं है। आज उन्हीं की देन है कि मैं प्रतिदिन गंगा स्नान करने जाता था। बाढ़ में स्थिति ये है, मैं जाता हूँ आज भी, इतना कीचड़ हिल के हम लोग जाते थे। और आज उन्होंने ग्रीन फील्ड में जो इतना तेजी से कार्य कराया, हमारे लिए मेडिकल कॉरिडोर बनवा रहे हैं, इससे सबसे ज़्यादा लाभान्वित व्यक्तिगत रूप से मैं हूँगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ। और मैं चाहता हूँ कि मंत्री जी पुनः अगली बार अगले चुनाव में यहाँ करके और उच्च पद पर मंत्री बने, ताकि जो भी विकास कार्य और उस पड़े हैं उस विकास कार्य का संपादन आराम से हो सके, जैसे कि रोडवेज है इत्यादि। तो हम लोग मंत्री जी से आज वार्ता किए, मंत्री से वार्ता हुई, मंत्री जी ने आश्वासन दिया है, सकारात्मक बात हुई। उन्होंने आश्वासन दिया है कि हम अधिक से अधिक मैं पहल करूंगा इनका संबद्धीकरण रखवाने के लिए। ठीक सर, बहुत बहुत धन्यवाद।